आपको कोई पैरट का बच्चा गिफ्ट करे तो क्या आप उसे पाल लोगे? आपको तो पता नहीं, लेकिन मैं जरूर पालूंगा। लेकिन बात करें इस लड़की की तो इसे गिफ्ट तो नहीं, लेकिन रास्ते में अंडा जरूर मिला था जिसे कि अपने घर ले गई थी और उसे घर पर ही हैच होते हुए देखा था, जिसमें से कोई छोटा सा पक्षी निकला था। तब जाके इस लेडी को पता लगा था कि ये कुछ और नहीं बल्कि पैरट का ही बच्चा था। तब इस लेडी ने इसे घर पर ही पालने का सोचा था और इसे हर रोज नया नया खाना भी देना शुरू कर दिया था। अब तो वो धीरे धीरे जैसे बड़ा हो रहा था वो उस लेडी के साथ फ्रेंडली भी होता जा रहा था, इतना कि बुलाने पर पीछे आ जाता था, बाहर भी घूमने जाता था और जैसे जैसे पंख बड़े हो रहे थे वो उड़ने की कोशिश भी करता था। और तो इसने इसको इतना ट्रेन भी कर दिया था कि नाचता भी था। लेकिन बात तो मानने वाली है, इतने कम दिनों में ये बच्चा इस लेडी के साथ काफी फ्रेंडली हो चुका था।